gani bim arama. तो फिर बस क्या था, मछली की मासूमाना शक्ल देख के पहले तो बहुत तरस आया, फिर थोड़ी सी मस्ती सूझी तो मैंने जो है ना उससे कुछ उगलवाने की कोशिश की, लेकिन बेचारा मरा हुआ था, कुछ बोल ही नहीं पाया। सबसे पहले हम फ़िश को अच्छी तरह से वॉश करेंगे। करने के बाद हमने फ़िश को लिया है एक बड़े से पतीले में और इसके ऊपर हमने डाला है अजवाइन को पीसकर और इसके ऊपर हम डालेंगे पानी। ये हम क्यों कर रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगी। ये हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो फ़िश की स्मेल होती है वो स्मेल इससे ख़त्म हो जाती है। 10 मिनट तक हम इसको ये अजवाइन वाले पानी में भिगो के रखेंगे, जिससे फ़िश की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद फिर हम पानी को ड्रेन करके जो है ना फ़िश को मसाला लगाएंगे। मसाला लगा के इनको मैरिनेट करके तकरीबन घंटे तक रखेंगे और इसके बाद फिर हम इनको पकाएंगे कोयलों के ऊपर। यानी कि आज ऑयल फ्री फ़िश बनने जा रहे हैं।
वालेकुम फ्रेंड्स, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज हम लोग बना रहे हैं फ़िश, वो भी कोयलों के ऊपर। तो हाँ ना, हम फ़िश बना रहे हैं। तो घर में सबको चाहिए थे ऑयल फ्री फ़िश, तो उसके लिए मुझे सिर्फ यही एक तरीका सूझा। मैंने कहा चलो कोयलों पे बना लेते हैं। तो बस अभी हम लगे हुए हैं, मैं और ज़हरा कोयलों के ऊपर बना रहे हैं फ़िश। तो यहाँ पर मसाला बन रहा है दाल माश का, जिसमें मैंने डाला है मेथी, जिसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, ज़ीरा, काली मिर्च और प्याज, टमाटर और थोड़ी सी हल्दी। बस ये सारा कुछ मैं भून के, दाल हमारी पक चुकी है, एक साइड पे बॉईल करके मैंने रखा है, तो वो हम शामिल करेंगे इसमें। आप लोग देख सकते हैं इस साइड पे मेरी पूरी स्वेलिंग है और पेन इतना ज़्यादा है कि ये साइड पूरा मेरा जो है ना बहुत ही पेन कर रहा है। तो बाहर करने का भी दिल नहीं कर रहा, और बस आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ लेके आना तो होता है ना, तो इसलिए बस आज की ये वीडियो बन रही है आप लोगों के लिए। तलहा महमूद के गुण गाते हुए। तो फ्रेंड्स, इस व्लॉग को करते हैं यही पेंट। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो में आप लोगों से ज़्यादा बात भी नहीं हो पाई, इसके लिए माजरत। कंडीशन आप लोग समझ सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही मिलते हैं अगले व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।